V4 में आपने काफ़ी बार देखा होगा ब्रेक नॉइज़ आती है, मतलब आपके ब्रेक की कंडीशन अच्छी है, सब चीज़ें अच्छी है, बट कई बार क्या होता है कुछ 1000 2000 3000 किलोमीटर के बाद है ना, इस जो डिस्क ब्रेक है ना, ये जो होल्स दिख रहे हैं आप, जो ब्रेक को परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए ये होल्स रहते हैं हीट डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, तो इनमें कई बार है ना कचरा अटक जाता है, तो कचरे की वजह से या फिर ब्रेक आप जब अप्लाई करते तो नॉइज़ आती है। तो मेक श्योर कीजिए आप जब बाइक वॉश करते इसको ब्रश से क्लीन कर लीजिए। इसमें कौन से भी प्रकार का लुब्रिकेंट आपको यूज़ नहीं करना है, जैसे WD-40 वगैरह, उससे आपके ब्रेक अप्लाई होना ही बंद हो जाएंगे। तो इसमें सिंपल पानी से वॉश करके ड्राई क्लॉथ से क्लीन कर लीजिए, आपकी नॉइज़ काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। और आप नॉइज़ आ ही रही है तो आपको ब्रेक पर जो ओपन करके क्लीन करवाने ही पड़ेंगे।